नमस्कार साथियों, मैं सूरज पाल सिंह। हमारा टॉपिक चल रहा था सर्कुलेटरी सिस्टम। क्या चल रहा था? सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम में हमने हार्ट कंप्लीट किया था कल। आज आता है हमारा कार्डिक साइकिल, हृदय चक्र। कार्डिक साइकिल, हृदय चक्र। हृदय चक्र क्या होता है? कंप्लीट सिस्टोल एंड डिस्टोल प्रोसेस नॉन एज ए कार्डिक साइकिल। नॉन एज ए कार्डिक साइकिल क्या है? कंप्लीट सिस्टोल एंड डिस्टोल प्रोसेस नॉन एज ए कार्डिक साइकिल। नॉन एज ए कार्डिक साइकिल। हिंदी में देखिए इसे, पूर्ण संकुचन व पूर्ण शिथिलन की प्रक्रिया को, पूर्ण संकुचन व पूर्ण शिथिलन की प्रक्रिया को हृदय चक्र कहते हैं। क्या कहते हैं? पूर्ण संकुचन व पूर्ण शिथिलन की क्रिया को हृदय चक्र कहते हैं। पूर्ण संकुचन एवं पूर्ण शिथिलन की प्रक्रिया को हृदय चक्र कहते हैं। हृदय चक्र की जो टाइम लिमिट है वो क्या है, उसे देखते हैं। आरटीएम सिस्टम का जो टाइम होता है वो 0.1 सेकंड का होता है। कितना होता है? 0.1 सेकंड होता है। जो आरटीएम सिस्टम का टाइम होता है वो 0.1 सेकंड का होता है। और जो वेंट्रिकल सिस्टम का टाइम होता है वो 0.3 सेकंड का होता है। कितना होता है? 0.3 सेकंड का होता है। और आरटीएम डिस्टोल का जो टाइम होता है, आरटीएम डिस्टोल का टाइम जो होता है वो 0.7 सेकंड होता है। 0.7 सेकंड होता है। और वेंट्रिकल डिस्टोल का जो समय होता है वो 0.5 सेकंड का होता है। कितना होता है? 0.5 सेकंड का होता है। जब एक आरटीएम सिस्टोल और आरटीएम डिस्टोल को मिलाएंगे तो ये टाइम लिमिट हो जाती है हमारी 0.1 सेकंड। कितनी हो जाती है? 0.1 सेकंड हो जाती है, 8 सेकंड हो जाती है। और इसी प्रकार जब वेंट्रिकल सिस्टोल और वेंट्रिकल डिस्टोल को मिलाते हैं तो इनकी भी टाइम लिमिट जो हो जाती है वो भी 0.8 सेकंड की हो जाती है। यानी कि मानव शरीर का हृदय धड़कने में कितना समय लगता है? वो 0.8 सेकंड का समय लगता है। कितना लगता है? 0.8 सेकंड का समय लगता है। टाइम ड्यूरेशन ऑफ कार्डिक साइकिल, जो कार्डिक साइकिल की टाइम ड्यूरेशन है, जो कार्डिक साइकिल की टाइम ड्यूरेशन है वो हमारी 0.8 सेकंड होती है। कितनी होती है? 0.8 सेकंड होती है। उसके बाद आता है हार्ट साउंड, हृदय ध्वनियां। हृदय ध्वनियां 2 प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी होती है? नंबर 1 होती है लब। नंबर 1 कौन सी होती है? लब। लब को हम S1 के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? S1 साउंड के नाम से भी जानते हैं। जब ट्राइकैस्पिड वाल्व और बाइकैस्पिड वाल्व बंद होते हैं, जब ट्राइकैस्पिड वाल्व और बाइकैस्पिड वाल्व बंद होते हैं तो तब लब की आवाज आती है। किसकी आवाज आती है? लब की आवाज आती है। लब की आवाज आती है। और इसकी जो टाइम लिमिट होती है वो 0.12 सेकंड का होता है। कितना समय होता है? 0.12 सेकंड का होता है। एक बार देखिए, लब को S1 के नाम से भी जानते हैं। जो लब की आवाज आती है उसे S1 साउंड के नाम से भी जानते हैं। जब ट्राइकैस्पिड वाल्व और बाइकैस्पिड वाल्व बंद होते हैं तब लब की आवाज निकलती है। किसकी आवाज निकलती है? लब की जब आवाज निकलती है। और इसका जो टाइम होता है वो 0.12 सेकंड होता है। 0.12 सेकंड होता है। उसके बाद आता है हमारा डब। डब को हम S2 साउंड के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से? S2 साउंड के नाम से भी जानते हैं। जब पल्मोनरी वाल्व और अरोटिक वाल्व बंद होते हैं तो उनके बंद होने पर जो आवाज निकलती है, डब की आवाज निकलती है। किसकी आवाज निकलती है? डब की आवाज निकलती है। उसे ही हम डब कहते हैं। इसका टाइम जो होता है वो 0.01 सेकंड होता है। 0.01 सेकंड होता है। डब को हम S2 के नाम से भी जानते हैं। जब पल्मोनरी वाल्व और अरोटिक वाल्व बंद होते हैं तब डब की आवाज निकलती है। जब पल्मोनरी वाल्व और अरोटिक वाल्व बंद होते हैं तब डब की आवाज आती है। और इसका जो समय होता है 0.01 सेकंड का होता है। 0.01 सेकंड का होता है। जो हमारी हार्ट साउंड आती है, जो हार्ट से साउंड निकलती है, लब और डब, जो उस आवाज को सुनने के लिए हम स्टेथोस्कोप का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं?
स्टेथोस्कोप यंत्र का प्रयोग करते हैं। हार्ट साउंड किसके द्वारा सुनी जा सकती है? स्टेथोस्कोप के द्वारा सुनी जाती है। तो ये हुआ हार्ट साउंड। इसके आगे चलते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब आता है हमारा स्टॉक वॉल्यूम। क्या आता है? स्टॉक वॉल्यूम, आघात आयतन। स्टॉक वॉल्यूम, आघात आयतन। द अमाउंट ऑफ ब्लड थ्रो इन ए सिंगल बीट बाय द लेफ्ट वेंट्रिकल इज कॉल्ड स्टॉक वॉल्यूम। क्या डेफिनेशन? द अमाउंट ऑफ ब्लड थ्रो इन a single beat by the left ventricle is called stroke volume। हिंदी में देखिए, रक्त की वह मात्रा जो हृदय द्वारा एक धड़कन में बाएं नीले से फेंकी जाती है। हृदय द्वारा एक धड़कन बाएं नीले के द्वारा फेंकी जाती है। रक्त की वह मात्रा जो हृदय द्वारा एक धड़कन में बाएं नीले के द्वारा फेंकी जाती है, उसे आघात आयतन कहते हैं। क्या है? रक्त की वह मात्रा जो हृदय द्वारा एक धड़कन में बाएं नीले से फेंकी जाती है, उसे आघात आयतन कहते हैं। क्या कहते हैं? आघात आयतन कहते हैं। सामान्य व्यक्ति में आघात आयतन जो होता है वो 70 ml होता है। कितना होता है? 70 ml होता है। जो सामान्य व्यक्ति में स्टॉक वॉल्यूम की मात्रा होती है वो 70 ml होती है। अब आता है उसके बाद हमारा कार्डिक आउटपुट। इसकी डेफिनेशन देखिए। द अमाउंट ऑफ ब्लड थ्रो बाय हार्ट इन 1 मिनट। द अमाउंट ऑफ ब्लड थ्रो बाय हार्ट इन 1 मिनट। रक्त की वह मात्रा जो हृदय द्वारा 1 मिनट में फेंकी जाती है, उसे कार्डिक आउटपुट कहते हैं। क्या कहते हैं? कार्डिक आउटपुट कहते हैं। रक्त की वह मात्रा जो हृदय द्वारा 1 मिनट में फेंकी जाती है, उसे कार्डिक आउटपुट कहते हैं। कार्डिक आउटपुट बराबर होता है हार्ट रेट इंटू स्ट्रोक वॉल्यूम। कार्डिक आउटपुट बराबर हार्ट रेट इंटू स्ट्रोक वॉल्यूम। अब इनका मान रखते हैं। सामान्य व्यक्ति का जो हार्ट रेट होती है वो 72 या 70 to 80 होता है। तो हमने इसका मान रखा है 70। कितना रखा है? 70 इसका मान रखा है। और सामान्य व्यक्ति का स्ट्रोक वॉल्यूम भी कितना होता है? 70 होता है स्ट्रोक वॉल्यूम भी। तो जब इन दोनों को गुणा करेंगे हार्ट रेट इंटू स्ट्रोक वॉल्यूम, तो कितना होगा? 4900 ml। कितना आएगा ये? 4900 ml। 4900 ml को हम 49 लीटर भी कह सकते हैं, या नियर अबाउट 5 लीटर भी कहते हैं। तो ये हुआ हमारा कार्डिक आउटपुट। अब नेक्स्ट चलते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए।